हाँ, जब हम ठंडा पानी से भरा गिलास बाहर निकालते हैं, तो उसके बाहरी हिस्से पर पानी की बूंदें जम जाती हैं, क्योंकि यह संघनन की वजह से होता है। व्याख्या 1. संघनन वह प्रक्रिया है जिसमें गैस या वाष्प तरल रूप में बदल जाती है। 2. आसपास की हवा में जल वाष्प होती है। 3. जब यह पानी के गिलास के संपर्क में आती है, तो जल वाष्प ठंडा। हाँ, जब हम ठंडा पानी से भरा गिलास बाहर निकालते हैं